Bitch, wait. तुम क्या लेकर आई हो? तुम क्या लेकर आई हो? मेरे पास टेस्ला की चाबी है। कितने पैसे चाहिए? इस बैड बॉय के लिए इसके लगेंगे 30 ग्रैंड। डील डील। Hey Barbie! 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 सैफी, अब तुम कैसी हो? मैं वापस आ गई हूँ। bitch। हाँ, सही कहा। मैं काफी खुश हूँ कि तुम ठीक हो। डॉगी ओलंपिक्स में आपका स्वागत है। हम 2024 ज़ूमीज चैंपियनशिप के लिए यहाँ पेरिस में हैं। आइए सबसे डेकोरेटेड डॉगी एथलीटों में से एक सैफी द पॉम्स्की के बारे में बात करते हैं। परफॉर्मेंस एनहेंसिंग ट्रीट्स का इस्तेमाल करने के लिए ज़ूमीज वर्ल्ड चैंपियनशिप में उस पर बैन लगाए जाने को लेकर कंट्रोवर्सी है। ओह, टफ सिचुएशन, लेकिन मेरा मतलब है वो वापस आ गई है और इस बार वो रिडेम्पशन के लिए यहाँ है। मैंने सुना है वो 1 साल के लिए क्लीन है। जैसे कि आप देख सकते हैं, सैफी स्ट्रेचिंग कर रही है। उसकी फ्लेक्सिबिलिटी अलग ही लेवल पर है। ठीक है, शुरू करते हैं। उसकी स्पीड तो देखो, मुझे लगता है कि वो रिकॉर्ड तोड़ देगी। उसने कर दिखाया, उसने कर दिखाया। उसे मिलता है गोल्ड। क्राउड क्रेजी हो रहा है। विश्वास नहीं हो रहा। मतलब फॉर्म को तो देखो। उसके बट स्कूट लो सेंटर ऑफ ग्रेविटी बनाती हैं, जिससे कि उसको एक एडवांटेज मिलता है। जो पहले हिलेगा उसे बर्तन धोने पड़ेंगे। तुम क्या कर रहे हो? तुम क्या कर रहे हो? तुम क्या कर रहे हो? bitch। तुम्हें बर्तन धोने पड़ेंगे। नहीं, तुम हिली। नहीं, तुम हिले थे। सैफी, हम बाहर जा रहे हैं, थोड़ी देर में आ जाएंगे। ज्यादा शरारत मत करना, ठीक है? ठीक है, बाय। पकड़ लिया, bitch। bitch। एक्टिवेट ज़ूमीज। हमारे घर के बाहर इतनी पुलिस क्या कर रही है? सेलिना गोमेज की लूज यू टू लव मी ने बिलबोर्ड हॉट 100 पर अपना पहला नंबर दर्ज किया। ट्रू या फॉल्स? ट्रू ट्रू। हाँ, तुम दोनों ने सही कहा। गुड हाई जॉब। फाइव। ये टेलर स्विफ्ट की अपने दिल की धड़कन को उनके हिट गीत ब्लैंक स्पेस में दिखाया गया है। फॉल्स। ट्रू फॉल्स। ये फॉल्स है। तुम सही हो सैफी, ये वाइल्ड ड्रीम्स में दिखाया गया है। तुम्हें कैसे पता? एमिनम मोस्ट प्लैटिनम सर्टिफाइड True. एल्बम्स वाला एक रैपर है। ट्रू। नहीं दोस्तों, ये फॉल्स है। जेजी के पास तारा हैं।
रिहाना ने अपने करियर में 7 स्टूडियो एल्बम्स रिलीज करी हैं। False. True. सैफी तुम सही हो, उन्होंने अपने करियर में 8 स्टूडियो एल्बम्स करी हैं। ये क्या यार? हाँ? तुम उससे क्या कहोगी जो असफल महसूस करता है? असफलता ले जाती है सफलता की ओर। हाँ सफलता। हाँ, असफलता सफलता की ओर ले जाती है। तुम उन्हें और क्या कहना चाहती हो? हिम्मत मत हारो, bitch. हाँ, हिम्मत मत हारो, हिम्मत मत हारो। हिम्मत मत हारो।